सर ये देखो, ये पहला कार्ड, ठीक है। ये दूसरा कार्ड जिसमें कैपेसिटर लगे हुए हैं। कौन सा? ये वाला उसके नीचे इसके नीचे ये लगे हुए हैं। ठीक है। ये तीसरा कार्ड डायोड कार्ड। ठीक है। ठीक है सर। ये चौथा कार्ड जो है सप्लाई कंट्रोल कार्ड, ये फ्रंट में है। हाँ। और ये पांचवा कार्ड है इसका IGBT कार्ड, ये दूसरी तरफ रहने वाला है। ठीक है। इसमें ये कॉइल देखो, कॉपर का कॉइल लगा हुआ है। थोड़े मैं जूम करके दिखाना चाहूंगा। जी सर। ये इस तरह से कॉपर का कॉइल है, काफी कॉपर का कॉइल है। और हैवी ड्यूटी हाई स्पीड फैन लगा हुआ है इसमें 2 एम्पेयर का। ठीक है। और स्विच हमने 40 एम्पेयर का लगाया है। ठीक है। बाजार में स्विच लगाते 25 एम्पेयर का, हमने 40 एम्पेयर लगाया। ठीक है। वायर 2.5 mm की ओरिजिनल कॉपर की है और प्लग के साथ है। प्लग के साथ है। ठीक है। हमने कहीं भी कंजूसी नहीं की है काम में। ठीक है। और टोटली मशीन रिपेयरेबल है। ठीक है सर। इसके जो 5 कार्ड है, आपको एक कार्ड हमारे पास अवेलेबल मिलेगा।